हाँ जी गाइस, कैसे हैं आप सब। आज हम गाजर का हलवा बनाएंगे और गाजरों को हम कद्दूकश नहीं करेंगे बल्कि इनको काट कर इनको वैसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे। सबसे पहले हम गाजरों को काटेंगे। गाजरें हम इस तरीके से काटेंगे और फिर इसमें पानी डालकर इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर हमने देचका भर ली है काट के गाजरों का। अब इसमें हम पानी डालकर चूल्हे के ऊपर रख देंगे। यहाँ पर गाइस गाजरें हमने पकने के लिए रख दी हैं और जैसे ही ये गलती हैं फिर इनको मैं आपको दिखाऊंगी कि हम इसका हलवा कैसे बनाएंगे। गाइस ये हम चावलों वाली कड़छी की मदद से इसको ऐसे ऐसे करके इसको बारीक कर लेंगे। जैसे जैसे साथ में चूल्हा जलता जाएगा पानी खुश्क होता जाएगा। इसको ऐसे मसल के फिर एंड पे इसमें दूध और चीनी डाल देंगे। जी गाइस ये देखें गाजरें जो थी हमारी पीसीज में, अब उनको मैंने अच्छे तरीके से ऐसे कड़छी की मदद से और खमखीर की मदद से उनको मसल लिया। ये मेवाजात काट के मैंने रखे हुए हैं। दूध भी डालेंगे। ये पानी हमारा तकरीबन खुश्क हो गया। अब इसमें हम दूध को डालते हैं। ये दूध इसमें डाल दिया मैंने। अब इसको खुश्क होने के लिए छोड़ देते हैं और अच्छे तरीके से जैसे ये पकती है फिर इसमें मेवाजात डाल देंगे। यहाँ पर देखें इसका दूध भी खुश्क हो रहा है। अब ये थोड़ा सा खुश्क और होता है फिर मैं इसमें मेवाजात डालूँगी। और ये देसी घी है ये इसमें थोड़ा सा डालेंगे। ये इसमें थोड़ा सा देसी घी डाल दें और इसको अच्छे तरीके से इसका हम पानी खुश्क करते हैं और फिर इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे। ये देखें गाइस पक के वो कैसे हो गया है। ये देखें ऐसे लग रहा है जैसे कद्दूकश गाजरें की हुई हैं। और ये आसान तरीका है क्योंकि बाजू भी नहीं थकता बंदा। गाजरें कद्दूकश कर के बाजू थक जाता है, इसलिए ये आसान तरीका है। आज ये मैंने किया तो ये हो गया। ये देखें अभी हलवे का कलर कैसा ज़बरदस्त लग रहा है। अब इसको अच्छे तरीके से दूध खुश्क हो जाता है तो फिर इसको हम भूनते हैं। फिर हम इसमें सारे मेवाजात डालते हैं। ये देखें गाइस हमारा दूध भी खुश्क हो गया है और जो हमने घी डाला था अब इसको हल्की आंच पे हम भूनेंगे और फिर खुशबू इसकी बड़ी ज़बरदस्त है और फिर हमारा हलवा जो है ज़बरदस्त वाला हलवा तैयार है। ये देखें बग़ैर कद्दूकश किए गाजरें उसका हलवा हमने कैसे आसान तरीके से बना लिया। अब ये सारी चीज़ें ये जो मेवाजात है ये हम हलवे में डाल दें। यहाँ पर देखें वो गरी जो है वो दूध के साथ ही गल जाएगी। ये देखें अब इसकी अच्छे तरीके से बुनाई करेंगे और हमारा हलवा जो है ओ माय गॉड ये इसमें पूरी रह गई है भाई। चलें इसको भी काट लेंगे बाद में, इसको बाद में काट लेंगे।
ये हमारा हलवा, गाजर का हलवा, ये देखिए बिल्कुल तैयार है। कैसा ज़बरदस्त है। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही मज़ेदार है। ये आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। बाय बाय।